संजय जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। संजय जी, आप कहाँ पे हैं? आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। प्लीज 1 मिनट समय निकाल के आप बात कर लीजिए। आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। आपका कॉल कट जाएगा संजय जी, जल्दी ही बात कर लीजिए। किसी अर्जेंट बात है संजय जी, आप जल्दी ही 1 मिनट समय निकाल के बात कर लीजिए। क्यों नहीं बात कर रहे संजय जी? आपका कॉल कट जाएगा, जल्दी ही बात करिए संजय जी। प्लीज संजय जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, कृपया बात कर लीजिए। आपका कॉल बज रहा है, जल्दी ही बात कर लीजिए संजय जी।